फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? फिट फाट होंगे, खुश होंगे, अपने अपने कामों में बिजी होंगे। ये जो देख रहे हैं रोज़ का फ्लावर है। रोज़ का फ्लावर सबको बहुत पसंद आता है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी दिखने में होता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि अपने घरों में कैसे रोज़ के प्लांट की कटिंग लगानी है। तो आइए शुरू करते हैं। ये जो प्लांट आपके सामने है, ये डबल ग्राफ्टेड इंग्लिश रोज़ प्लांट है। इस पे एक येलोइश टाइप का है फ्लावर और एक तरफ डबल डिलाइट ऑरेंज और रेडिश टाइप का, कॉर्नर से रेड है, आप देख सकते हैं। डबल डिलाइट फ्लावर इसमें लगा है। यहाँ से वो डबल ग्राफ्टेड है, नीचे के साइड से ऐसे मैंने उसको डबल ग्राफ्टिंग दी है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो आइए शुरू करते हैं। ये मेरा पहला वीडियो है यूट्यूब का। ये देसी रोज़ की कटिंग मैंने कुछ मंगवाई हुई है माली से। देसी रोज़ की कटिंग काफ़ी जल्दी लगती है, इसीलिए पहला वीडियो मैंने सोचा कि देसी रोज़ की कटिंग पे लगा दूँ, बना दूँ। तो ये देसी रोज़ की कटिंग है। 10 मिनट मैंने इसे पानी में भिगो लिया है और फिर मैं इसे लगा रहा हूँ। तो और इस पूरे वीडियो को आप देखते रहिएगा, इसका पूरा अपडेट भी मैं आपको दूंगा। ये मिट्टी मैंने ली हुई है, ये पन्नी के अंदर ये पन्नी होती है, उसके ही लिए, पौधों को लगाने के लिए ही होती है, उसी के लिए ली हुई है। तो ये देखिए, ये जैसे ये मेरा कटिंग है, इसे मैं लूँगा और सिंपली इसके अंदर प्रेस कर दूँगा। काफ़ी सारे लोग जो हैं वो प्रेस करके फिर पन्नी करते हैं, लेकिन प्रेस करने से सारा का सारा वो इसी में रहता है, एयर प्रेशर बनता है। इसलिए मैं इसे प्रेस करके अंदर की तरफ डुबा दूँगा। देखिए, पहले मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। ये एक नॉट के पास से मैंने साइड कट मार के बस 10 मिनट पानी में भिगो दिया है और उसके बाद फिर मैं प्रेस करके सीधा इसके अंदर डिप कर रहा हूँ। डिप कर दिया है और इसमें देखिए यहाँ से 3 नोड्स हैं, यहीं से आएंगे जो आने हैं लीव्स हमारे, इन नोड्स में से ही आएंगे। तो मैं आपको इसका अपडेट देख सकते हैं फ्रेंड्स, तीनों नोड्स में से सक्सेसफुली कटिंग हो गया है। बहुत मेहनत लगती है ऐसे वीडियोस को बनाने में, इसीलिए प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। देखिए, जैसा तीनों नोड्स इसके सक्सेसफुल हो गया ये कटिंग, ऐसे ही आप कटिंग लगा सकते हैं अपने भी घर में। बहुत खूबसूरत सा ये रेड कलर का गुलमोहर, रेड गुलाब है, रेड कलर का देसी गुलाब का है कटिंग, इसीलिए मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाया है। आप इसे आशा है कि लाइक कर सब्सक्राइब ज़रूर